सब्सक्राइब करें हमारा भारत चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएं आगे आने वाली सारी वीडियोस के लिए। हेलो फ्रेंड, तो कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारा भारत चैनल पर एक और फ्रेश वीडियो के साथ। आज हम बात करेंगे सोनालिका के नए मॉडल DI55 टाइगर के बारे में। टाइगर सीरीज में DI55 का नया मॉडल निकाला है जो कि 58 HP का ट्रैक्टर है। इसके बारे में आज पूरी जानकारी देंगे, कितनी इसकी कीमत है, क्या प्राइस है, कैसा काम करेगा ये आने के बाद और कब लॉन्च होगा, इसके बारे में बात करेंगे। तो देखते रहिए पूरी वीडियो के अंत तक। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट करके कोई भी सवाल हो तो पूछ सकते हैं। शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ। सभी कंपनियां देखिए आजकल कंपटीशन में है, तो किसान भाई ट्रैक्टर कुछ ना कुछ नया फीचर लेकर आ रहा है। जो कंपनी भी आती है कुछ ना कुछ नए फीचर लेकर आती है। तो इसमें एक तो शटल शिफ्ट दी हुई है, जिसमें कि गियर बॉक्स है, सारे आगे को चलेंगे तो सारे पीछे को चलेंगे, क्योंकि 12x12 का है। तीनों तरह के गियर चलते हैं इसमें, हाई में भी, लो में भी और मीडियम। तीनों तरह का गियर बॉक्स है। जैसे पहले गियर में आप हाई में भी चला सकते हैं, लो में भी, मीडियम में भी। 12 फॉरवर्ड 12 रिवर्स के हैं। 4060 सीसी है और 58 HP का ये ट्रैक्टर है। टर्बो पावर भी है। टर्बो पावर के बारे में बता दूं, टर्बो पावर वो होती है जो मतलब माइलेज ज्यादा देगा। जैसे कि जो धुआं फेंकता है ट्रैक्टर, उसी को अंदर वापस लेके दोबारा से ही उसको ईंधन के रूप में यूज करता है। तो ये था ट्रैक्टर के कुछ एडिशनल फीचर। अब इसके रिव्यू की बात कर लेते हैं। तो रिव्यू में एक बार फिर से मैं सारी डिटेल बता दे रहा हूँ। हॉर्स पावर है 58, सीसी है 4060। कूलिंग सिस्टम एयर कूलिंग है इसका 4D सिस्टम में। 4 सिलेंडर का ट्रैक्टर है। सिंक्रोमैस की मल्टी स्पीड में इसका पीटीओ दिया है। भाई तीनों ऑप्शन है पीटीओ में आपको। मल्टी स्पीड भी है, रिवर्स भी है और ग्राउंड भी है। 12x12 के इसमें गियर हैं, 12 फॉरवर्ड के 12 रिवर्स के, क्योंकि 12 में ही आप चलाएंगे। जो शटल शिफ्ट है, आप बैक शटल शिफ्ट लगा देंगे तो बैक में भी सारे गियरों में भगा सकते हैं, अगर आपको कहीं कोई जरूरत पड़ती है बैक गियर में चलाने की। ब्रेक इसके ऑयल वाले हैं। क्लच डुअल है। और पीटीओ में बता चुका हूँ, मल्टी स्पीड भी है, रिवर्स भी है और ग्राउंड भी है। पावर स्टीयरिंग दिया हुआ है। लिफ्ट की कैपेसिटी 2000 किलो की है और 3 पॉइंट लिंकेज जो है इसका ADDC है। 2WD अभी ये आया है मार्केट में, 4WD नहीं आया। जब भी लॉन्च होगा बिल्कुल जानकारी आपको दी जाएगी। अब आते हैं इसके प्राइस पे। तो अभी जो इसका प्राइस बताया जा रहा है कंपनी के थ्रू, अभी प्रोडक्शन में आने वाला है ट्रैक्टर, तो अभी इसकी जो नई कीमत होगी 7,45,000 रुपए। अगर ये कीमत, देखते हैं किसानों को कितनी पसंद आती है, महंगा है सस्ता है, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं इस वीडियो में। और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना, कमेंट जरूर करना कि ये जो प्राइस है 7,45,000 ज़्यादा तो नहीं है। तो मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।